की लीला में डाल देते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया संदीप शास्त्री जी आप यहाँ पर आए, पूजन कराए, आप इस शादी प्रारंभ रखें। रावण के पूछने से थोड़ा दूर चला जाना भाई। बहुत अपने शांति का परिचय और पूरा गांव बधाई का पात्र है। सबसे बड़ी बात यह है 10 दिन तक यहाँ पर रामलीला हुई, किसी प्रकार का टूट तड़का भी पूरी रामलीला के बीच में नहीं हुआ। हम आपके गांव में बहुत आभारी हैं।
धर्मवीर जी हमारे कैशियर कृपया यहाँ पर आए और संगत जी को सम्मानित करें। सत्यवान जिन्होंने हमारा रामलीला में अच्छा सहयोग किया, मैं भूल गया था, इससे क्षमा चाहता हूँ आपसे। तो यहाँ पर मशीन भी लगाई, यहाँ पर मशीन भी लगाई और पिछले साल भी यहाँ पर हनुमान जी के लिए इन्होंने जो पटरी बनाई, इससे आपके आभारी हैं। आपसे विरोध है कि मंच पर आए, कलाकार सम्मानित करेंगे आपको। राम सिंह जी नरसिंह हमारे कमेटी की रीढ़ की हड्डी, जो काफी मेहनती है, इनकी वजह से ही जिला को अच्छे पूर्ण रूप से सफल किया जाता है। प्रारंभ रखें। सभी माता बहन युवा साथी बुजुर्ग इतनी भारी तादाद में यहाँ पर पहुंचे हैं, आपका हार्दिक अभिनंदन है।
करमवीर जी लक्ष्मी भगवान श्री राम के द्वारा राम के पुत्र का दान करवाया गया। अभी आपके सामने राम के पुत्र का दान आतिशबाजी के साथ आतिशबाजी बनती है। बात असली बच्चों से अनुरोध है कि थोड़ा बाकी से बनी हुई है, पुतला कहीं भी गिर सकता है। कृपया कोई हादसा न हो, आपसे अनुरोध है आप थोड़ा पीछे जाए। मंदिर के पास जो खड़े अभी तक खेत में रहते तो तीर लिखा हुआ हो, मात नहीं करे, पीछे जा जाए। बहुत ही महान ज्ञानी जी ब्राह्मण बहुत ज्ञानी हम एक चीज को ढूंढने लगा।
अच्छे ढंग से निशिता सोनी और मोहिनी देवी कृपया सकुटी के पास पहुंच जाएं। निशिता सोनी और मोहिनी देवी, निशिता का पिताजी वहां पर आपका इंतजार कर रहा है। आराम से शांति से अपने घर जाएं और सही 9:15 बजे मंच के माध्यम से प्रभु श्री राम को रात तिलक किया जाएगा। तो सभी माता बहन युवा साथी आपसे अनुरोध है, कृपया करके सही 9:15 बजे रामलीला ग्राउंड में पहुंचने का कष्ट करें ताकि पवन को रात तिलक किया जा सके।